पिछले साल हैवेल्स का एक 1.5 टन का एसी इंस्टॉल हुआ था। पिछले साल मेरे घर पर शादी होने के कारण हम एसी लगाने के लिए नहीं गए थे, जिसके कारण कंपनी वालों ने किसी दूसरे टेक्नीशियन से ऐसे इंस्टॉल करवाया था। पिछले साल से ही ठंडा का प्रॉब्लम आ रहा था इस पर। हम जब भी जाते थे तो ठंडा फिल्टर वगैरह झाड़ के आ जाते थे, लेकिन इस बार जब एसी कस्टमर चालू किया तो बिल्कुल ठंडा नहीं कर रहा था। तो ऊपर चढ़ने के बाद हमने देखा मोटा वाला पाइप में गैस लीकेज है, जिसको हम फिर से अच्छा से फ्लेयरिंग वगैरह बना के इसमें अच्छा से गैस चार्ज कर दिए।